फ्रेंड्स हम पहुंच चुके हैं ऊपर मंदिर में। आप देख सकते हैं यहाँ पर यहाँ का नज़ारा चारों तरफ। सी दिस, आप देख सकते हैं ऊपर तक बारिश कैसे हो रही है। ये जो है यहाँ का मेन टेंपल है सामने। आई थिंक आपको क्लोजली दिखा रहा हूँ मैं, और मैं आप लोग क्लोजली दिखाई भी दे रहा होगा। आई होप आप लोग देख पा रहे होंगे। एंड दिस वन, तो ये है कुआलालंपुर मलेशिया में है टेम्पल। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर यार बहुत फ्रॉम द साइड। पूरा एक बार आपको दिखा दूँ मैं अच्छे से। देख सकते हैं कि ना हाइट पे है यार गुफा है यहाँ पर, और बारिश हो रही है ऊपर से, आप देख सकते हैं।